हेलो डियर स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे हमारा गुजराती का यूनिट नंबर फोर्टीन जिसका नाम है नदी ओरंगी सो so, यहाँ पे फर्स्ट जो है वो पोयम है क्वेश्चन नंबर वन नीचे नी कविता वाचो अने गाओ ससला भाई तो बिकण भारे कातरी खाए पान उंदर भाई ना मामा ए तो लाम्बा लांबा कान यहाँ पे किसके बारे में बात है पता है ये ससला भाई यानी कि रैबिट वो कैसे होते हैं बीकण यानी कि बहुत ही डरपोक होते हैं पता है ना आपने वो कहानी सुनी है ना कि उसके ऊपर एक पत्ता गिरता है तो भी वो डर जाता है इतना डरपोक होता है आपने बचपन में वो वाली कहानी तो सुनी ही होगी है ना और वो क्या खाता है वो पान पत्ते जो होते हैं वो खाता है उंदर भाई ना मामा ए तो लांबा लांबा कान और उनको क्या बोलते हैं पता है पते? उसको रैबिट को जो है उसको उन्दर भाई यानी कि रेट जो होता है ना उसका मामा बोलते हैं और उसके कान कैसे होते हैं आप यहाँ पे पिक्चर में भी देख सकते हो बहुत ही लंबे लंबे कान होते हैं तो यहाँ पे किसके बारे में था रैबिट के बारे में यानी कि ससला भाई के बारे में बात थी अभी आगे जो है दूसरा किसके बारे में है हरणु नानू नमणु केवु वर्तू लांबी फाड़ आखो एनी चमकीली पवन सरखी चाल किसके बारे में है हरण हरणो नानू नमणो केवु भरतु लांबी फाड़ कितना छोटा सा और नन्हा सा होता है लेकिन वो कितना दो वो भागने में तो वो कितना तेज होता है पता है ना कितने ऐसे जोर जोर से छलांगे मार के वो भागता है आंखों एनी चमकीली पवन सरखी चाल और उसकी आंखें जो होती है वो चमकीली होती है और उसकी चाल कैसी होती है जैसे हवा चल रही हो ऐसे ही वो हवा की तरह तेज भागता है फिर आगे है क्वेश्चन नंबर टू नीचे आपेला प्रश्नों ना एक वाक्य उत्तर लखो फर्स्ट क्वेश्चन है ससला भाई केवा छे तो उसमें आपको लिखना है ससला भाई बिकर्ण छे फिर सेकंड नंबर है ससला भाई ना कान के छे? तो उसमें आपको लिखना है ससला भाई लांबा छे थर्ड है हरण छे उसमें लिखना है हरण नानू छे फोर्थ वन है हरण नी चाल केवी छे तो उसमें आपको लिखना है हरणी चाल पवन जेवी छे फिर थर्ड नंबर पे क्वेश्चन है कौश मे योग्य शब्द पसंद करी नीचे की नी खाली जगह फर्स्ट है ससला भाई खाली जगह कातरी खाए कान के पान तो उसमें लिखना है पान सेकंड नंबर पे है हरणनी आंखों खाली जगह छे मांजरी के चमकीली तो उसमें आएगा चमकीली थर्ड वन है हरण खाली जगह फाड़ भरे टू के लांबी इसमें लिखना है लांबी फोर्थ नंबर पे है ससला भाई उंदर भाई ना खाली जगिया कहवाए छे मामा के मासा इसमें आएगा मामा फिर नेक्स्ट पेज फोर्थ नंबर पे जो है चित्रनु अवलोकन करी मम्मी पापा साथे इनी चर्चा करो तो यहाँ पे आपको पिक्चर में क्या क्या दिख रहा है बहुत सारे जानवर दिख रहे हैं, सब जंगली जानवर दिख रहे हैं ना? कौन कौन से हैं? एक तो हाथी है फिर और क्या है बंदर जिराफ फिर खरगोश ये सारे जानवर दिख रहे हैं जैसे मानो कोई सभा में बैठे हो ऐसे सब लोग बैठ के कुछ बातें कर रहे हैं है ना अभी आगे क्या करना है अवलोकन चर्चा चर्चाना आधारित चित्र विषय पांच वाक्यों लखो तो अभी हमें इस पिक्चर के बारे में यहाँ पे फाइव सेंटेंस लिखने हैं सो यहाँ पे लिखना है आ जंगल नो चित्र छे चित्र जंगली प्राणियों की सभा जोवा मड़े छे सभा में हाथी शियाड़ रीछ जिराफ हरण ससलू अने व्रो पढ़ है वा भाई झाड़नी डाढ़ी ऊपर बैठा छे ओके फिर आगे है क्वेश्चन नंबर सिक्स नीचे आप फकरो वाँचो यहाँ पे पैराग्राफ दिया हुआ है वो हमें रीड करना है आपको मैं रीड कर रही हूँ और आपको सुनना है और एक बार आपको भी सही से फिर घर पे रीड करना है ओके स्टूडेंट्स सो आपको पहले ध्यान से सुनना है हाथी कहे ससला भाई नदी पार मेड़ो भरायो छे। ससलू कहे बात करो छो हाथी कहे हा बदा जाए चालो जल्दी चालो ससलू कहे हाँ, चालो बोलता बोलता ससलू हाथी ऊपर बेसी गयो। હરણ વાંદરો અને જીરાફ પણ તેમની સાથે ચાલ્યા બધા મેળામાં ગયા મેળામાં બધાએ ખરીદી કરી કોઈએ રમકડા કોઈએ ફુગા કોઈએ ચક્કરડી અને કોઈએ મીઠાઈ લીધી પીપુડી ચશ્મા ચોકલેટ પણ બધા ઘણાએ લીધા નદી ઓળંગી સૌ પોતાના ગીર ગયા सौ मेला में मजा करी ओके अभी आपको भी घर पे अच्छे से ऐसे रीड करना है अभी इस पैराग्राफ में क्या था वो देखते हैं हाथी भाई जो है वो ससला भाई को बोलते हैं कि चलो नदी जो है उसके दूसरे पार पर मेला है तो हम वहाँ पर चलते हैं तभी ससला भाई जो है वो उनकी बात से सहमत हो जाते हैं और बोलते हैं ठीक है चलो हम लोग मेले में जाते हैं इतने में ही जो बात करते करते जो ससला बाई है वो हाथी बाई के ऊपर बैठ जाते हैं और फिर हरण बांद्रो जिराफ वो सब जो है वो सब साथ में मिलकर मेले में जाते हैं सब लोग मेले में घूमते हैं और वहाँ से बहुत सारी शॉपिंग करते हैं बहुत सारी चीज़ें वहाँ से लेते हैं कोई खिलौने लेता है कोई गुब्बारे लेता है कोई बहुत सारी मिठाइया कोई चश्मा चॉकलेट ऐसे बहुत सारे मेले में तो कितने सारी चीजें होती है है ना वैसे सब लोग अपनी अपनी मनपसंद चीजें मेले में से लेते हैं फिर मेला घूम के वो फिर वापस नद जो नदी होती है बीच में उसको पार करके अपने अपने घर पे चले जाते हैं और सबको मेले में बहुत ही मजा आता है ओके सो so, अभी नेक्स्ट जो है सेवन्थ नंबर पे क्वेश्चन नीचे ना विधानों में खरा विधानी साइट और खोटा विधानी चौकड़ी की नी निशानी करो ऊपर जो हमने पैराग्राफ देखा उसके रिलेटेड ही यहाँ पे ट्रू और फॉल्स करने हैं हमें सो so, फर्स्ट है नदी ने पहले पार मेड़ो भराय तो इसमें आएगा राइट सेकेंड है हाथी ससला पर पैसी गयो तो इसमें आएगा रॉन्ग थर्ड है मेड़ा माँ बधाए खरीदी करी सो इसमें आएगा राइट फोर्थ है कोई ये मेड़ा मा थी ढोल ली दो सो इसमें आएगा रॉन्ग क्योंकि मेले में से किसी ने ढोल तो नहीं लिया था है ना यहाँ पे ऐसे ढोल का नहीं लिखा हुआ है सो इसमें आएगा रॉन्ग फिर है नदी ओढ़गी सौ सर्कस जो गया इसमें भी आएगा रॉन्ग क्योंकि सब मेला देखने के लिए गए थे फिर है एट नंबर पे क्वेश्चन आडा अवड़ा शब्दों गोटवी वाक्य बनावो फर्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है पग हो छे चार कुतरा ने ऐसा लिखा हुआ है तो उसका सेंटेंस कैसे बनेगा कुतरा ने चार पग हो फिर सेकंड नंबर पे है उसका आंसर ऐसे लिखना है कि सिंह हिंसक प्राणी छे थर्ड नंबर पे है उसमें लिखना है मेड़ामा चकडोड़ हो फोर्थ नंबर पे जो है उसमें लिखना है ससला ने लांबा कान होए छे फिफ्थ नंबर पे है उसमें आपको लिखना है बकरी बच्चा ने लवारू ओके, नेक्स्ट है सिक्स नंबर पे दूध बिलाड़ी ने बहु भावे छे। सो इसमें लिखना है बिलाड़ी ने दूध बहु भावे छे। और लास्ट सेवंथ नंबर पे है उसमें लिखना है अमे मेड़ा मजा करी फिर नाइन नंबर पे क्वेश्चन है कोठा माथी प्राणियों नाम सो गोल गोड़ करो तथा नीचे बॉक्स बॉक्स में पे जो दिया है उसमें से आपको क्या करना है एनिमल्स के नाम जो है वो ढूंढने हैं इसमें बहुत सारे एनिमल्स के नाम दिख रहे हैं मुझे तो सो तो वो आपको खुद से इसमें से ढूंढ के नीचे लिखने हैं जिसमें फर्स्ट एग्जांपल में लिखा हुआ है सिंह और कौन कौन से आपको दिख रहे हैं इसमें मुझे बिलाड़ी हाथी ऊंट फिर और क्या दिख रहा है गाय कु चित्तो गधेड़ो घोड़ो सियार ससलू भेंस जिराफ मुझे तो बहुत सारे दिख गए अभी आपको खुद से फाइंड आउट करने हैं और यहाँ पे नीचे लिखने हैं ओके यहाँ पे सारे बॉक्स में आपको लिखना है फिर टेंथ नंबर पे क्वेश्चन है जुदा वाक्यों ने जोड़ो तथा तो जोड़ेला वाक्यों ने जुदा करो जो जो सेंटेंस अलग अलग है उसको हमें ज्वाइन करना है और जो ज्वाइन किए हुए हैं उनको हमें अलग करना है फर्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है उसमें ध्रुवी कूदे कुदेछे और श्रेया छे उसको ज्वाइन किया हुआ है तो वो कैसे लिखते हैं ध्रुवी अने श्रेया कूदे कुदेछे ओके वो एक एक थी तभी क्या लिखा हुआ था दो छे अभी दो लोग साथ में कर रहे हैं तो क्या होगा दो रुडू का दो हो गया दो छे। ओके और बीच में उन दोनों को ज्वाइन करने के लिए अने लगाया है सेकंड जो है वो हमें खुद से करना है तो उसमें लिखा हुआ है महीम चित्र दोरे छे और दूसरा है अर्णव चित्र दोरे छे सो यहाँ पे महीम और अर्णव ये दो जो है तो उन दोनों को यहाँ पे महीम अर्णव चित्र दौरे छे ओके फिर थर्ड नंबर पे है देव प्रवासे जाए यश प्रवासे जाए यहाँ पे लिखा हुआ है देव और यहाँ पे यश तो देव अने यश प्रवासे जाए फिर आगे है यहाँ पे हमें जो साथ है उसको अलग किया हुआ इसका भी एक एग्जाम्पल दिया हुआ है मोहित अने कुड़ी वगाड़े छे तो यहाँ पे पहले लिखा है मोहित वाशड़ी वगाड़े छे और फिर लिखा है कुश वाशड़ी वगाड़े छे वैसे ही दूसरा है रितु अने अनेू नृत्य नु करे छे तो यहाँ पे लिखा हुआ है मीनू नृत्य करे छे तो हमें आगे क्या लिखना है ऋतु नृत्य करे छे फिर है शैली अने यश अने यशवी कविता गाय छे तो यहाँ पे कैसे बनेगा शैली कविता गाय छे और यहाँ पे यशवी कविता गाय छे दोनों अलग अलग लिखने हैं ओके सो यहाँ पे यहाँ तक हम एक्सरसाइज रखते हैं आगे की जो एक्सरसाइज है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे तब तक आपको ये जो एक्सरसाइज है वो अपनी बुक में कंप्लीट करनी है और उसका फ़ोटो मुझे सेंड करना है ओके स्टूडेंट्स थैंक यू बाय